पूरे घर में हम तीनों के अलावा इस घर में जो भी हो वो हमारे सामने आए। ये मुझे तो डर लग रहा है भैया। डरो मत। जब तक हम तीनों यहाँ पे अपनी उंगली रखे रखेंगे ना, ये भूत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अच्छा, चिड़िया उड़। ए जी मंगल भावानया मंगल